हेलो गाइज, मैं आपका अपना दोस्त धनंजय। आज का वैकेंसी हमारे क्रेन ऑपरेटर का, जैसे बहुत फ्रेंड कमेंट कर रहे थे उस्ताद क्रेन ऑपरेटर का जगह कहीं खाली है तो बताइए, क्रेन का वैकेंसी कहीं है तो बताइए। हम लोग घर पे बैठे हुए हैं तो उन लोगों के लिए बता दूं कि चेन्नई में क्रेन ऑपरेटर की ज़रूरत है। और कौन सा क्रेन है, कितना टन का क्रेन है, क्या पेमेंट है, क्या है, वो आप लोग खुद पूछ लीजिएगा, मैं नंबर डाल दूंगा। और चेन्नई में है, जो भी फ्रेंड जाना चाहते हैं, जो भी जाने का इच्छुक है तो हमें कमेंट करें, कमेंट करके बताएं उस्ताद हमें जाना है, तो हम नंबर डाल दूंगा और आप कॉन्टेक्ट करके जो भी पूछना है उनसे सैलरी। पर जाने से पहले आप लोग भाड़ा जरूर लीजिएगा, कहीं भी जाइएगा जाने का ट्रेवल का जो भी भाड़ा रहेगा वो मंगा लीजिएगा, या टिकट कर लीजिएगा या मंगा लीजिएगा। तो आप लोग बात कर ले, जो भी है बात कर ले, अच्छा है कैसा है, बात करके उसके बाद आप लोग जाना चाहते हैं तो चले जाएँ। बाकी नेक्स्ट वीडियो में जय हिंद।